नमस्कार दोस्तों, ऑनलाइन एजुकेशन चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बात करेंगे राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी से जुड़ी हुई कुछ बातें जो आपके लिए महत्वपूर्ण होने वाली हैं। परीक्षा में आप जब भी टाइपिंग टेस्ट या एफिशिएंसी टेस्ट दे रहे होंगे उस समय आपको क्या करना है ताकि आपका जो सिलेक्शन है वो श्योर हो जाए। तो बात करेंगे एलडीसी रिलेटेड सभी बातें जो आपके लिए महत्वपूर्ण होने वाली हैं, उन पर ही प्रकाश डालने वाले हैं। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर करना है। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो बात करते हैं राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी के बारे में हम आज महत्वपूर्ण तथ्य। तो सबसे पहले आप सभी को पता है कि राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी के जो एडमिट कार्ड हैं टाइपिंग के वो जारी हो चुके हैं और सभी के सेंटर लगभग आपके जयपुर ही आए होंगे क्योंकि जयपुर ही कोई ही सेंटर बनाया गया है। तो राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी के जो सेंटर हैं वो सभी जयपुर में हैं और 4 दिन ये परीक्षाएं चलने वाली हैं। 4 दिन पेपर होने वाले हैं। 4 दिन आपकी टाइपिंग टेस्ट लेने वाले हैं, एफिशिएंसी टेस्ट लेने वाले हैं। 26, 27, 28 को और 29 को ये 4 दिन आपके टेस्ट लिए जाएंगे, एफिशिएंसी टेस्ट लिए जाएंगे और इन चारों दिनों में आपके 3 पारियों में पेपर संपन्न करवाए जाएंगे। साथ ही अब की बार एक बड़ा बदलाव किया गया है। इसमें आपको बैक स्पेस यूज करने का मौका दिया जाएगा। बैक स्पेस यूज करने का मौका दिया जाएगा ताकि आप अगर कोई मिस प्रिंटिंग हो जाए तो उसको बैक स्पेस से मिटा सकते हो। तो ये बैक स्पेस ये आपके साथ आपके लिए एक अच्छा मौका है, ठीक है। और कुछ विद्यार्थियों के लिए ये घातक सिद्ध भी हो सकता है। कैसे कि बहुत सारे विद्यार्थियों ने कभी बैक स्पेस का यूज किए हुए बिना ही टाइपिंग की तैयारी की है। तो वो विद्यार्थी ध्यान दें कि अगर आपकी तैयारी अच्छी से अच्छी है और बढ़िया से बढ़िया आपने तैयारी कर रखी है तो बिल्कुल भी बैक स्पेस का यूज ना करें। जिस तरह से आपने तैयारी करी है उसी प्रकार से आप अपनी टाइपिंग टेस्ट देना है ताकि आपको ऐसी कोई गलती नहीं करनी है कि आप उसका दोहरान करें ताकि जिससे आपके टाइपिंग टेस्ट में नंबर कम आ जाए, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, बहुत बड़ा मौका है आपके लिए ये। अगली जो आप एडमिट कार्ड जारी होगा उसमें जो टाइम टेबल जो टाइम लिखा रहेगा आपके टेस्ट का टाइम, उससे आपको 1 घंटा या 1.5 घंटा जल्दी पहुंचना है और किसी प्रकार से मानसिक किसी प्रकार के प्रेशर में नहीं जाना है। प्रेशर से माइंड प्रेशर शांत बिल्कुल रहना चाहिए और एन्जॉयमेंट के साथ ये पेपर देना है। इस प्रकार से प्रेशर में आप टाइपिंग करने जाओगे तो कोई न कोई बात बिगड़ जाती है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपको अपने माइंडसेट को तैयार करना है, पहले से माइंडसेट तैयार करना है कि मुझे क्या करना है। उसके लिए आपको पेपर से 1-2 दिन पहले ही आपको घर पे उसकी प्रैक्टिस करनी है, अभ्यास करना है ताकि उसी प्रकार से सेम टाइम पर आपको तैयारी करनी है। जैसे कि आपका टाइम 3 पारियों में पेपर होने वाले हैं, 9 बजे, 12 बजे और 3:30 बजे। तो ये 3 पारियों में पेपर होने वाले हैं जिससे कि आपका 9 बजे पेपर है, 9 बजे टेस्ट है और 9 बजे तो आपको घर पे भी 9 बजे ही बैठकर टाइपिंग करनी है। और बैक स्पेस का यूज करना है तो बैक स्पेस यूज कर लीजिए और बैक स्पेस यूज नहीं करना है तो बैक स्पेस यूज मत कीजिए, ठीक है। कि वहाँ पर ऐसा मौका न मिले कि आपको बैक स्पेस यूज करने का मौका मिल जाए, ठीक है। लेकिन गलती होने के चांसेस रहते हैं। अगर आपने बैक स्पेस का यूज ही नहीं किया है अभी तक तो आप उसका यूज ना करें। इससे क्या है आप वहाँ पर ज़बरदस्ती बैक स्पेस का यूज करने लग जाओगे, जिससे क्या है आपकी जो एक्यूरेसी है वो सटीक नहीं आएगी। एक्यूरेसी शुद्धता का प्रमाण मतलब शुद्ध नहीं आएगी, ठीक है। आपकी टाइपिंग स्पीड बिगड़ जाएगी बिल्कुल से। हिंदी की टाइपिंग के लिए आपको लगभग 35 से ज़्यादा 35 वर्ड प्रति मिनट की से ज़्यादा स्पीड होनी चाहिए और इंग्लिश में भी लगभग 35 से 40 के लगभग स्पीड होनी चाहिए, ठीक है। और इससे ज़्यादा है तो आप
बेस्ट ऑफ लक, आपके लिए बहुत बढ़िया चांस है। आप इसके एफिशिएंसी टेस्ट और स्किल टेस्ट, ये 2 टेस्ट और होते हैं जिसमें आपके मिनिमम 25-25 नंबर के टेस्ट होंगे। 4 सेक्शन होंगे, हिंदी की टाइपिंग, इंग्लिश की टाइपिंग, स्किल टेस्ट और एफिशिएंसी टेस्ट। इनमें चारों में 25-25 नंबर के जो सेक्शन होंगे उनमें आपको सभी में बढ़िया से बढ़िया परफॉर्मेंस देना है। 25 में से लगभग 22-23 नंबर आपको लाने हैं। प्रत्येक सेक्शन में ये करना है, तभी जाके आपकी टाइपिंग स्पीड और जो आपने तैयारी की है उसका फ़ायदा आपको मिलने वाला है। ठीक है, तो टाइपिंग स्पीड आपकी बढ़िया होगी, आपने तैयारी कर रखी होगी। आपको सभी को पता है, लगभग आपको इसमें केवल 25 दिन का ही टाइम दिया है, 25 दिन का ही मौका दिया है, क्योंकि रिजल्ट आने और टाइपिंग डेट आने में केवल 25 दिन का अंतर है। इससे आपकी टाइपिंग जो तैयारी है वो नहीं हो पाई होगी। बहुत सारे विद्यार्थियों को पहले से ही पता था कि मेरा सिलेक्शन होगा, ठीक है, तो उन्होंने पहले से ही तैयारी कर रखी थी, उन्होंने पहले से ही टाइपिंग की तैयारी कर रखी थी, तो उनका सिलेक्शन तो श्योर है। ठीक है, और बहुत सारे विद्यार्थी केवल रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे थे कि रिजल्ट कब आएगा और मैं टाइपिंग की तैयारी के लिए तैयार कैसे रहूँ। बहुत सारे विद्यार्थियों ने पहले ही जो कंप्यूटर इंस्टीट्यूट है वहाँ पर ज्वाइन कर रखा था कि हिंदी की टाइपिंग, इंग्लिश की टाइपिंग, एफिशिएंसी जो भी सेक्शन है वो सीख रहे हैं। ठीक है, और बहुत सारे विद्यार्थियों ने सीखना शुरू ही नहीं किया था। ठीक है, रिजल्ट का इंतज़ार कर रहे थे, तो रिजल्ट का इंतज़ार करने वाले विद्यार्थी बिल्कुल वो तो लगभग 99% विद्यार्थी बाहर होने वाले हैं। ठीक है, 1-2% ऐसे हैं जो इसकी दौड़ में आ सकते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं बहुत सारे विद्यार्थी ऐसे भी पास होते हैं जो बहुत सारे ऑफिस में जॉब करते होते हैं। ठीक है, टाइपिंग स्पीड अच्छी रहती है, ठीक है, वो अपने लेवल पे ही टाइपिंग बढ़िया रखते हैं, तो वो विद्यार्थी इस दौर में आपका जो कॉम्पिटिटिव बनने वाला है। ठीक है, तो ये विद्यार्थी आपके दौड़ में आने वाले हैं और आपके साथ में आपसे ज़्यादा नंबर ला सकते हैं। ठीक है, 70 से 85% विद्यार्थी तो कंपटीशन के बाहर वैसे ही हो जाते हैं। लगभग जो कंपटीशन होता है वो 30 से 25%, 25 से 30% के बीच में ही कंपटीशन रहने वाला रहता है। बाकी विद्यार्थी तो केवल दौड़ में रहते हैं, बस आपके पीछे दौड़ी हुई भीड़ बढ़ाते हैं। ठीक है, तो उसमें आपको नहीं रहना है, आपको थोड़ा सा आगे निकल कर आपका जो सिलेक्शन है उसको कंफर्म करना है, और उसी प्रकार से आप अपने सिलेक्शन को पा सकते हो और अपनी जो राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी है उसको ले सकते हो, उसके सिलेक्शन पा सकते हो। ठीक है, तो ये हमने आज चर्चा करी राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी की, और राजस्थान हाई कोर्ट एलडीसी में जल्द ही आपका सिलेक्शन होगा। आप इसकी खुशखबरी हमारे चैनल को कमेंट बॉक्स पर ज़रूर दोगे, ये हमारी आशा है। और आपको जो वीडियो आज हमने जो बताया है, आज आपके लिए जो फ़ायदेमंद होगा, वो अगर अच्छा लगा हो वीडियो तो लाइक और शेयर करना है। चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करना है, ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।